जय श्री कृष्ण। श्रीमद् भागवतम में सुदामा चरित की कथा में एक पक्षी का विवरण आता है जिसे भारद्वाज पक्षी कहा गया। जब श्री कृष्ण से मिलने उनके मित्र सुदामा निकले तो गांव से निकलते ही उन्हें इस पक्षी का दर्शन हुआ। तभी सुदामा ने समझ लिया कि अब मेरी दरिद्रता, मेरे सारे दुख दूर हो जाएंगे। तो वह ऐसा कौन सा पक्षी है जिसके घर में आने पर संतान का जन्म अथवा शादी विवाह जैसे मांगलिक कार्य होते हैं